तो देखिए दोस्तों, अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे वो हमें देखना है। यहाँ पर देखिए 1 लिखा है, 4 लिखा है, 9 लिखा है, 16 लिखा है, 25 लिखा है, क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पर अंक देखेंगे तो अंक देखने से हमें पता भी लग जाएगा कि यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आ जाएगा। अंक देख करके ऐसा लग रहा है कि किसी के वर्ग हैं। ये देखो यहाँ पर देखिए, ये 1 का वर्ग है, ये 2 का वर्ग है, ये 3 का देखो वर्ग है 9, यहाँ पर 4 का वर्ग है। इसी टाइप से आगे भी देखिए ये 5 का वर्ग है। तो आगे कौन सा होगा? 6 का वर्ग हुआ। 6 का वर्ग कितना होता है? 36। ये क्वेश्चन मार्क की जगह कितना आ जाएगा? 36। तो 36 किस ऑप्शन में है? 36 ऑप्शन नंबर बी में। तो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर बी।